तो हाय गाइस, आज के ये वीडियो में आज हम साइकिल को ड्यूक बाइक जैसे साउंड करने वाले हैं। उसके लिए पहले हमें ये शॉर्ट वीडियो होगा, इसलिए मैं ऐसे रख रहा हूँ। उसके लिए पहले हमें एक बॉटल को लेके उसे क्रश करना है। वो मैं पहले ही कर चुका हूँ, ये देखो क्रश कर चुका हूँ। अभी मेरे को साइकिल में लगाना है। पहले मैं आपको मेरा साइकिल दिखा लेता हूँ। रुक जाओ, मेरा साइकिल ये रहा, ये मेरा साइकिल है। एक बार नाम भी पढ़ दो, डॉल्फिन। अभी आपको दिखा रहा हूँ, दिख रहा है गाइस? आपको नहीं दिखेगा क्योंकि हाँ ये देखो, आप पढ़ो डॉल्फिन। कैमरे में उल्टा दिख रहा है डॉल्फिन। अभी ये बॉटल जो मैंने क्रश किया है साइकिल में लगा ले। उससे पहले कैसे लगाना है आपको दिखाते गाइस। अभी हम लगाना, ये वाला पार्ट दिख रहा है ना आपको, यहाँ पे ऐसे इसे घुसा देना है। तो चलो गाइस, इसको घुसाने के लिए इसे ऊपर भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा थोड़ा स्टंट साइकिल करके होगा। चलो अब हम लोग करते हैं फ्रेंड्स। अभी मैं ये देखो साइकिल में ये लगा चुका हूँ। अभी मैं दिखाता, ये देखो अभी आपको ये साइकिल दिख रहा होगा गाइस। ये देखो, आप 10 मिनट्स रुको। मैं गाइस अभी मैं यहाँ पे लगा चुका हूँ। सामने गाइस आपको ये देखो, देखिए आपने साउंड सुना होगा तो बताना। आज के लिए बाय बाय।